क्या आपको किसी ने बताया है कि गरम तवे पर कच्चा दूध डालने से क्या होता है? आज मुझे दूध बेचने वाले ने एक बहुत ही कमाल की टिप बताई है। क्या है टिप? चलिए दोस्तों मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले तवे पर आपको दूध डालना है, इसी के साथ में थोड़ी सी बर्फ डालनी है। तो वहीं घर पर रखे केले के छिलकों का भी इस्तेमाल करना है। जब दूध बेचने वाले ने मुझे ये टिप बताई तो मैं काफ़ी ज़्यादा हैरान हो गई। उसने बताया कि इस टिप से आपके ढेर सारे पैसे भी बच सकते हैं और आपके समय भी बचेगा। उसके साथ उसने ये भी बताया कि नारियल का तेल भी इसमें डाल दो। पहले तो मुझे उसकी बात समझ में नहीं आ रही थी, लेकिन जब मैंने एंड रिजल्ट देखा तो मैं काफ़ी ज़्यादा शॉक्ड हो गई और काफ़ी ज़्यादा खुश भी हो गई कि वाह, जिस चीज़ को हम बाज़ार से महंगे दामों में खरीदते हैं वो तो घर पर बड़े ही आसानी से बनकर तैयार हो जाती है। मैंने